तो दोस्तों ये 5+1 बेसिक टिप्स है उन लोगों के लिए जो कि बाइक रेंटल लेना चाहते हैं मनाली से लेके जिस्पा तक। पहला टिप्स है बाइक के लिए जो कि ब्रेक्स, क्लच वायर, एक्सीलरेटर वायर सब कुछ चेक करना है। हेडलाइट और बैकलाइट प्रॉपर जल रही कि नहीं चेक करना है और सारे इंडिकेटर के ओरिएंटेशन चेक करना है, जैसे कि लेफ्ट का मारा तो लेफ्ट जलना चाहिए, राइट का मारा तो राइट जलना चाहिए। पेट्रोल कैन ले रहे हैं तो उसको खाली रखें जब तक आप अटल टनल क्रॉस नहीं करते, क्योंकि अटल टनल में पाए गए पकड़े गए तो चालान हैवी कटेगा। बेहतर है आप अपना फ्यूल टैंक फुल कर ले। अगर भाग रिवर और कैंपिंग के मजे लेने हैं तो आफ्टरनून तक पहुंचना पड़ेगा आपको जिस्पा। और भाई पहाड़ों में हो तो पहाड़ी मैगी तो पक्का खाना है, क्योंकि इसके स्पाइसेस आपके जॉज के जो फीलिंग्स है ना उसको फील करेंगे और आपके स्टोमक को भी। पहाड़ों में आपको ब्लाइंड आर्क्स बहुत मिलेंगे तो कोशिश करना कंट्रोलेबल स्पीड पे गाड़ी चलाना, क्योंकि एक्सीडेंट्स बहुत होते हैं। नॉनवेज वालों के लिए एक ढाबा है लेह लद्दाख ढाबा, जो कि आईवेक्स होटल के जस्ट बगल में है। वहाँ का चिकन और मटन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं, एकदम घर जैसा। तो ऐसे और वीडियोस चाहिए आपको तो पक्का सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट कीजिए। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।